Hello everyone, I am Rahul Mapari and today we are going to discuss the most important topics of real analysis, but this is the topic of sequence. Because if you know the two points or two concepts, then I think you know whole sequence, that is limit superior and limit inferior. So I will make two videos on that topic. First one, that means this one, we discuss about a definition, concept of limit superior and limit inferior, some examples how to find limit superior and limit inferior, and then some results, and next video on how to use or how to utilize that concept, exam point of view, or how to utilize this concept for the questions. Right, and but these are very simple concept actually, but a lot of students get confused in that point. How that means they know supremum and infimum, और वो यही समझते हैं कि that supremum infimum ही limit superior inferior, but ऐसा नहीं है. Limit superior and inferior are very different from supremum and infimum. So let's start first definition of limit superior and limit inferior. Now I'll just make the part of board so that we can see the examples. Now limit superior, you know the sequence, what is the definition, etc. So I just use the notation an sequence for sequence. Now first one is limit superior, and its notations are lim sup or the upper bar or n tends to infinity, like this. So you can use any notations. I write just definition. Let a n be any sequence, okay, any sequence, let a n be any sequence. We define for that a n that capital M n is equals to supremum over n of a n plus 1 and so on, a n plus 2 and so, right? So take supremum from that sequence, okay? We will I will explain in detail, but first of all I just write the definition, okay? Now second one, m n plus 1 is equals to again supremum over n, and this is about a n plus 1, a n plus 2 and so on. I just remove one term from this, right? Because if we take supremum from this, so that term must be removed from this, okay? But overall what we get here, if you observe that mn and mn plus 1, by choosing the supremum, what we found, this number, first number, is greater than or equals to this number. So I just write, this is mn is greater than or equals to mn plus 1. Obviously, right? So because this is supremum and this is next to supremum, so mn is greater than or equals to mn plus 1, and this inequality we have already studied for the sequence, what is increasing and decreasing sequence, right? So this inequality shows this is sequence mn, because if we take mn first term, suppose, then mn plus 1, then second term, then mn plus 2, then third term. So it becomes a sequence itself, right? And that sequence shows this inequality. So we conclude that mn plus 1 is, what we can say, this is a larger number than next to larger, so decreasing. I just use the notation for the decreasing sequence. So we get mn is a decreasing sequence, right? Now, if sequence mn is convergent, I just write here if it is convergent, then converges to what? Decreasing sequence. If it is convergent, then converges to its infimum, right? So mn is convergent. If convergent, then sequence mn converges to its infimum, okay? Now don't worry, on the basis of examples we can easily understand that concept, okay? But we must know the definition. Now if it is convergent, then converges to its infimum.
whatever limit of that sequence, if it is convergent, then it must have a limit, right? Whatever limit of Mn, sequence Mn, is limit, I use here notation, limits of sequence An. इस ए एन सीक्वेंस का ये लिमिट सुपीरियर होगा जो कि एम एन का लिमिट होगा, जो कि एम एन का लिमिट होगा. नाउ नोटेशंस फॉर लिम्स आर लाइक दिस, लिमिट सुपीरियर ऑफ ए एन ऐसे भी लिखते हैं, या यहाँ पे एन टेंस टू इन्फिनिटी भी देते हैं. तो अलग अलग नोटेशन है, आप देख लेना जरूर, सो यू विल गेट आइडिया अबाउट नोटेशन. ओके, सो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ लिमिट सुपीरियर. Now, if you know or understand the definition of limit superior exactly, then exactly opposite definition of limit inferior. How? I can write here also, but if you know, I write here, I just changes, right, so that we can easily understand. Now, if I change the title, limit inferior, right? Let a n be a sequence, any sequence. Then now I define small mn, so limit inferior. Then I just change here supremum into infimum. And this is small mn plus 1, right? Now here we get this inequality reverse, because if you observe this one, this is infimum, right? Infimum, smallest, right? Smallest. Then next to infimum, so obviously this is less or equals to this one, and so we get here mn is less or equals to mn plus 1. So exactly that small mn, we can conclude this is increasing sequence, right? Now you will get idea what I want to say, right? So if small mn is convergent, then it converges to its supremum, and limit of small mn is limit inferior of an, and this symbol is like this one. That's all. This is the difference between limit superior and inferior. So you just try to understand one concept, limit superior or inferior. Exactly reverse of that is लिमिट सुपीरियर. हो गए डेफिनेशन. अब कुछ एग्जाम्पल से बहुत ही सिंपल फंडा लिमिट सुपीरियर और इन्फीरियर के बारे में समझते हैं. मैं आपको बता दूं कि आपको डेफिनेशन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी एक्चुअली, जो मैं आपको फंडा बताने वाला हूँ कि लिमिट सुपीरियर इन्फीरियर क्या होता है, बहुत ही सिंपल तरीके से हम निकाल सकते हैं. चले इसके लिए दो चार एग्जाम्पल देखते हैं. लिमिट सुपीरियर इन्फीरियर ही निकालते बैठते हैं, बस बाकी कुछ नहीं करना है इसमें, राइट ना. डिसाइड करना है सीक्वेंस कॉन्वर्जेंट है डाइवर्जेंट है, वो नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर हम देख लेंगे, लेकिन यहाँ पर सिर्फ लिमिट सुपीरियर और इन्फीरियर निकालना है. लिमिट सुपीरियर निकालना है ए एन का. ओके, सो ध्यान से देखिए मैं क्या करने वाला हूँ यहाँ पे, राइट. और थोड़ा सा डिफरेंस भी रखिए, टर्म्स क्या होती है सीक्वेंस की और सेट के एलिमेंट्स पॉइंट्स क्या होते हैं, वो अलग चीज़ है, टर्म्स अलग चीज़ है, राइट. नाउ वी फाइंड लिमिट सुपीरियर. तो पहले सीक्वेंस को देख लीजिए, और यहाँ से सबसे बड़ा जो एलिमेंट है, मतलब सुप्रीमम, मैं लिमिट सुपीरियर की बात नहीं कर रहा हूँ, लिमिट सुपीरियर की नहीं, सुप्रीमम, इसमें से जो भी आपको सुप्रीमम लगे वो लिख लीजिए. मुझे वन ही लगता है, आपको भी लगेगा, दूसरा तो कोई है नहीं. वन इज द सुप्रीमम, राइट. लेकिन आपने वन जैसे ही निकाला, अब उससे छोटा देखिए, मतलब दूसरा सुप्रीमम देखिए, वन निकाल लीजिए वहाँ से पहले सिक्वेंस में से, और अब दूसरा सुप्रीमम देखिए वन को रिमूव करके. लेकिन आप वन को रिमूव कैसे करेंगे, यहाँ वन है वन वन, तो आपको कोई भी एक ही टर्म रिमूव कर सकते हैं, कोई भी एक ही टर्म, क्योंकि आपने सुप्रीमम उठाया किसी टर्म से, राइट. ये सेट की बात नहीं हो रही, किसी टर्म से आपने सुप्रीमम उठा लिया है, अब उसको छोड़ के बाकी इसमें और से एक सुप्रीमम देखेंगे, राइट. तो मैंने सपोज ये टर्म निकाल ली,
अब दूसरा सुप्रीमम ढूंढिए इसमें। देखिए सेट और सीक्वेंस के बहुत डिफरेंस है, आप तो आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए कि मैं आप मुझे पता है पूरा वीडियो देखे बिना ही कमेंट आ जाएगी कि सर वन निकाला तो फिर से वन कैसे लिया। अभी पूरा वीडियो देखिए कि मैंने वन निकाला लेकिन किसी टर्म से निकाला, सारी टर्म के वन नहीं निकाले मैंने, राइट। तो ये टर्म से वन निकाला, ओके। अब बाकी जो बची सिक्वेंस वहाँ से सुप्रीमम देखिए, फिर से वन है मिला, चलो उसको रिमूव कर देते हैं। फिर से बाकी बची सीक्वेंस में सुप्रीमम देखिए, अगेन वन, दिस वन, वो भी रिमूव कर दो, फिर से तो वन। मतलब आपको क्या मिलने वाला है यहाँ पे, आप वन खत्म ही नहीं होगा कभी, बिकॉज सीक्वेंस हैज इनफाइनाइट टर्म्स और इनफाइनाइट टर्म्स में भी वन है तो वन तो कभी खत्म नहीं होगा। तो आपको क्या मिलेगा, ऐसे करते मैंने क्या लिया सुप्रीमम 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 ऐसा कलेक्शन करता गया मैं, राइट। सुप्रीमम सुप्रीमम और ऐसा कलेक्शन जैसे ही आपका बन जाता है पूरा आपको समझ में आया कि अब इसके अलावा कोई नहीं आने वाला, राइट, उसमें से इनफिमम ले लीजिए। देखिए लिमिट सुपीरियर निकाल रहे हैं हम, तो सुप्रीमम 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 कलेक्ट करो और उसमें से इनफिमम निकाल लो। आपका इनफिमम आएगा वन, इनफिमम ऑफ दिस वन, क्योंकि कांस्टेंट है वो, तो एक ही एलिमेंट है तो इनफिमम भी वही है सुप्रीमम भी वही है, तो इनफिमम निकालना है क्योंकि कहीं कहीं पे अलग हो सकता है, तो वन मिला। दिस इज व्हाट एग्जैक्टली लिमिट सुपीरियर ऑफ ए एन, दैट इज माइनस वन टू द पावर एन, ये हो गया लिमिट सुपीरियर। क्या किया हमने, मैं आपको एक बहुत अच्छी से कंसेप्ट इसकी बता दूँ, लिमिट सुपीरियर एंड इंफीरियर। लिमिट सुपीरियर के लिए क्या करना है आपको, बड़ा एलिमेंट बड़ा एलिमेंट बड़ा एलिमेंट बड़ा एलिमेंट कलेक्ट करो, उसमें से सबसे छोटा एलिमेंट लो, वही लिमिट सुपीरियर हो जाएगा। सो लिमिट सुपीरियर के लिए हमें क्या करना है, सुप्रीमम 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 और उसमें से इनफिमम। लिमिट इन्फीरियर के लिए एग्जैक्टली उल्टा, इनफिमम इनफिमम इनफिमम, मतलब छोटा एलिमेंट ये कलेक्शन करो और वहाँ से सुप्रीमम उठाओ, लिमिट इन्फीरियर बन जाएगा। देखिए यहाँ पे लिमिट इन्फीरियर भी निकालते हैं, ये होगा लिमिट सुपीरियर के बारे में। नाउ लिमिट इन्फीरियर ऑफ ए एन क्या मिलेगा, तो लिमिट इन्फीरियर आपको निकालना है, सीक्वेंस देखिए और सीक्वेंस देखते ही उस सीक्वेंस में से इन्फिमम ले लीजिए, इन्फिमम, तो इन्फिमम क्या मिलेगा आपको, चलो माइनस वन तो मिल ही गया, माइनस वन। उसके बाद फिर से एक इन्फिमम लीजिए इस टर्म को छोड़ के, फिर से माइनस वन आ जाएगा, माइनस वन। फिर से ये दो टर्म छोड़ के फिर से इन्फिमम देखिए, माइनस वन, तो माइनस वन भी खत्म होने वाला नहीं, माइनस वन आपको मिलते जाएगा। और इस कलेक्शन से सुप्रीमम उठाइए, इस कलेक्शन से सुप्रीमम उठाइए, तो सुप्रीमम आपको क्या मिलेगा, माइनस वन ही मिलेगा क्योंकि ये माइनस वन का ही सेट है। उल्टा कर रहे हैं हम, सुप्रीमम सुप्रीमम निकाल के उसमें से इन्फिमम लेते हैं और इन्फिमम इन्फिमम निकाल के उससे सुप्रीमम लेते हैं। तो एक्जैक्टली लिमिट सुपीरियर और इन्फीरियर का यही डिफरेंस है। तो यहाँ पे माइनस वन मिल गया, मतलब हमें लिमिट सुपीरियर मिल गया वन और लिमिट इन्फीरियर मिल गया माइनस वन, माइनस वन। इस पर बहुत अच्छी एक कंसेप्ट है और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे ये लिमिट सुपीरियर और ये लिमिट inferior. और कोई एग्जाम्पल लेते हैं, चलिए ए एन इक्वस टू एन, सेकेंड एग्जाम्पल ए एन इक्वस टू एन। अब इसमें पहले टर्म लिख लेता हूँ मैं, फोर फाइव सिक्स ये सब, राइट। अब लिमिट सुपीरियर निकालना है, लिमिट सुपीरियर मैंने क्या बताया कि सीक्वेंस देख लीजिए और वहाँ से सुप्रीमम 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 का कलेक्शन ले लीजिए और वहाँ से फिर इन्फिमम मैं बाद में लिखूँगा। सुप्रीमम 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 चलो कलेक्ट करते हैं इसका सुप्रीमम। सिक्स सुप्रीमम है क्या, नहीं, उसके बाद सेवन है क्या, नहीं, उसके बाद एट है, तो सुप्रीमम क्या हुआ उसका, आप तो पहुँचेंगे नहीं, 1000 बोलेंगे तो 1001 है, 1 मिलियन बोलेंगे तो 1,000,001 है, तो सुप्रीमम कौन सा है, डायरेक्ट इन्फिनिटी पे जाएगा, इन्फिनिटी के सिवा कोई सुप्रीमम हो ही नहीं सकता इसका, तो इन्फिनिटी ले लिया सुप्रीमम। अब चलो उससे छोटा एलिमेंट देखते हैं क्योंकि हमको नेक्स्ट टू सुप्रीमम भी देखना है ना, यहाँ पे लिखना है। अब इन्फिनिटी के पहले एलिमेंट बताओ, इन्फिनिटी के पहले आने वाला एलिमेंट आप बता ही नहीं पाएंगे, इन्फिनिटी के पहले कौन सा एलिमेंट आता है, अरे इन्फिनिटी माइनस वन, अगेन इट इज इन्फिनिटी, सो खत्म हो गया है यहाँ पे दूसरा आपको एलिमेंट मिलेगा ही नहीं। और यहाँ से फिर इन्फिमम लीजिए तो खुद इन्फिनिटी आएगा। मैंने क्या किया, सुप्रीमम लेने वाला था, सुप्रीमम ले लिया, कौन सा मिला, इन्फिनिटी,
उसके नेक्स्ट टू सुप्रीमम मिलेगा क्या? इन्फिनिटी माइनस वन, माइनस टू, माइनस हंड्रेड, माइनस वन थाउजेंड, कुछ नहीं, फिर से इन्फिनिटी। तो खत्म हो गया, यहाँ पे इन्फिनिटी मिल गया। अब जो भी ये कलेक्शन है, हालांकि यहाँ पे हमें एक ही एलिमेंट में, एलिमेंट में नहीं बोल सकते, लेकिन एक ही जो ऑब्जेक्ट है वही मिला है, उस कलेक्शन से आप इन्फिमम ले लीजिए तो वही मिलेगा इन्फिनिटी। तो यही तो है लिमिट सुपीरियर, यही तो है लिमिट सुपीरियर। अब चलिए लिमिट इन्फीरियर की बात करते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना, यहाँ पे कुछ अलग मिलने वाला है। लिमिट इन्फीरियर, लिमिट इन्फीरियर क्या बोला था? लिमिट इन्फीरियर के लिए कलेक्शन लो, कौन सा कलेक्शन? सीक्वेंस देखो, वहाँ से इन्फिमम उठाओ, पहला इन्फिमम। चलो पहला इन्फिमम यहाँ से आप बता सकते हैं क्या है, यही है वन, सबसे छोटा। ओके, ये टर्म स्किप करना है, रिमूव करना है। अब दूसरा इन्फिमम बताओ, ये छोड़ के यहाँ से टू आएगा। ओके, अब इसको फिर से रिमूव करना है, फिर यहाँ से इन्फिमम उठाना है, थ्री आएगा, फिर यहाँ से इन्फिमम उठाना है, फोर आएगा। ऐसे करते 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 फाइव सिक्स एंड सो ऑन, बहुत बहुत इन्फिनिटी तक जाएगा। और यहाँ से सुप्रीमम उठाओ, इन्फिमम इन्फिमम का कलेक्शन लेके यहाँ से सुप्रीमम उठाओ, और यहाँ से सुप्रीमम क्या मिलेगा आपको पता है? सेट ऑफ नेचुरल नंबर का, ये सेट ऑफ नेचुरल नंबर ही मिला। सेट ऑफ नेचुरल नंबर का सुप्रीमम क्या है? इन्फिनिटी। यही तो शॉकिंग है, लिमिट सुपीरियर और इंफीरियर कंसेप्ट समझने के लिए यही यही एक मतलब क्या बोलेंगे हम, मेथड है। यही एक शॉकिंग है कि ये भी इन्फिनिटी मिला, मतलब लिमिट सुपीरियर क्या मिला? इन्फिनिटी। और लिमिट इन्फीरियर क्या मिला? इन्फिनिटी। भले ही सीक्वेंस आपको क्या दिखती है, कैसे दिखती है और कैसे आएगा, यही तो खासियत है। और इसीलिए तो बोलते हैं कि इफ सीक्वेंस इज कॉन्वर्जेंट देन लिमिट सुपीरियर इक्वल्स टू लिमिट इन्फीरियर इक्वल्स टू फाइनाइट। लिमिट सुपीरियर इक्वल्स टू लिमिट इन्फीरियर जब भी होता है, सीक्वेंस कॉन्वर्जेंट होती है, प्रोवाइडेड दैट शुड बी फाइनाइट। यही तो खासियत है। एक एग्जाम्पल देखते हैं, फिर से मैं इस पर डिटेल नहीं जाऊंगा कि ये डाइवर्जेंट है क्या है, एग्जाम्पल वो नेक्स्ट वीडियो में। अब यहाँ से आपको समझ में आएगा कि कॉन्वर्जेंट क्या चीज़ होती है। एन इक्वल्स टू वन बाई एन, अब लिमिट सुपीरियर आप ही बताना शुरू कीजिए। लिमिट सुपीरियर के लिए क्या करना, पहले इसकी मैं टर्म्स लिख लेता हूँ कुछ, ठीक है। वन थोड़ा डिटेल में लिखता हूँ क्योंकि ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। वन बाई थ्री, वन बाई फोर, वन बाई फाइव एंड सो ऑन, वन बाई सिक्स, वन बाई सेवन, राइट। अब लिमिट सुपीरियर निकालेंगे, तो लिमिट सुपीरियर के लिए क्या करना है? बस एक कलेक्शन, चलो सुप्रीमम सुप्रीमम कलेक्ट करेंगे हम। सुप्रीमम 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 पहला कौन सा है? वन है, वन ही सबसे बड़ा है, चलो इसको रिमूव कर देते हैं। दूसरा सुप्रीमम कौन सा है? यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब अप टू सो ऑन, वन बाई टू है। तीसरा सुप्रीमम कौन सा है? वन बाई टू निकाल लो, वो तो रिपीट भी नहीं है इसमें, तो वन बाई थ्री आएगा। ये भी निकाल लिया, तो इसमें से फिर सुप्रीमम कौन सा है? वन बाई फोर। ऐसे आपको क्या मिलेगा? वन बाई एन एंड सो ऑन, ऐसे ही मिलेगा, राइट। नेक्स्ट टू नेक्स्ट टू सुप्रीमम। अब सारे सुप्रीमम का कलेक्शन करने के बाद आपको क्या करना है? यहाँ से इन्फिमम उठाना है, इन्फिमम उठाना है। अब बताइए इस सेट का इन्फिमम। अब आप अगर बोलेंगे कि वन बाय फाइव इन्फिमम, नहीं वन बाय सिक्स उससे छोटा है, वन बाय एन इन्फिमम, नहीं वन बाय एन प्लस वन उससे छोटा है, तो एन टेंस टू इन्फिनिटी है। तो और वैसे भी हमें इस सेट का इन्फिमम तो पता है ना, सबसे छोटा एलिमेंट इसका जीरो, जीरो। अब वन बाय वन थाउजेंड बोलेंगे तो वन बाय वन थाउजेंड एंड वन, वो भी उससे छोटा है। वन बाय वन लाख बोलेंगे तो वन बाय वन लाख वन उससे छोटा है। तो ऐसे करते करते डिनोमिनेटर जब इन्फिनिटी की तरफ जाता है, तो ये टोटल टर्म या टोटल जो नंबर है वो जीरो की तरफ जाता है। तो सबसे छोटा एलिमेंट तो जीरो मिल गया यहाँ पे, तो लिमिट सुपीरियर आपको जीरो मिला, याद रखिए लिमिट सुपीरियर जीरो मिला। चलिए लिमिट इन्फीरियर की बात करते हैं। इन्फीरियर के लिए आपको क्या करना है? कलेक्शन इन्फिमम उठाना है उस सिक्वेंस का। अब उस सीक्वेंस का इन्फिमम बता दीजिए, उस सीक्वेंस का इन्फिमम क्या है? आप बोलेंगे वन बाय सिक्स, नहीं वन बाय सेवन उससे छोटा है, बस ये जो मैंने अभी डिस्कस किया वही सिचुएशन आएगी। ये सीक्वेंस का इन्फिमम, इन्फिमम है जीरो, सबसे छोटा एलिमेंट जो कि उसमें नहीं बिलोंग करता है, लेकिन इन्फिमम आप जीरो के सिवा ले भी नहीं सकते कोई, राइट। इन्फिमम, अब जीरो के पहले वाला नंबर या जीरो के बाद वाला नंबर, जो भी आपको सही लगे,
वो बताइए इसमें से कि जीरो, चलो एक तो ले गया, ले लिया हमने, वो टर्म रिमूव करते हैं, उसके नेक्स्ट टू जो इन्फिमम आएगा वो लेंगे, क्या लेंगे आप? आप बताइए क्या लेंगे? जीरो के पहले का नंबर आपको है का है पता? अभी वन बाय वन ट्रिलियन बोल देंगे तो वन बाय वन ट्रिलियन एंड वन, फिर से वो मतलब कन्फ्यूजिंग मैटर, यहाँ पे जैसे इन्फिनिटी हुआ था तो जीरो के अलावा कोई आएगा ही नहीं, आएगा ही नहीं। और यहाँ से सुप्रीमम उठा लीजिए, जब हम इन्फीरियर की बात करते हैं, इन्फीमम इन्फीमम का कलेक्शन, और वहाँ से फिर उस कलेक्शन से सुप्रीमम उठाते हैं, सुप्रीमम उठाइए अकेला एलिमेंट है तो जीरो ही आएगा। एंड दिस इज वॉट एग्जैक्टली लिमिट इन्फीरियर, सो लिमिट सुपीरियर इक्वस टू जीरो मिला, इक्वस टू लिमिट इन्फीरियर वही मिला, लिमिट सुपीरियर इक्वस टू लिमिट इन्फीरियर इक्वस टू फाइनाइट वैल्यू, एंड दैट्स व्हाई दिस सीक्वेंस इज कॉन्वर्जेंट, एंड कॉन्वर्जेस टू उसका जो लिमिटिंग वैल्यू है वो भी जीरो है। दैट इज द व्हाट आई से, ये तो खास बात है लिमिट सुपीरियर और इन्फीरियर की, और बहुत सारी एग्जाम में लिमिट सुपीरियर इन्फीरियर पे क्वेश्चन बनता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल थे आपको जो बताना चाहता था मैं कि लिमिट सुपीरियर और इन्फीरियर कैसे निकालते हैं, राइट। नेक्स्ट वीडियो जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा कि एग्जैक्टली ये जो रिजल्ट है लिमिट सुपीरियर और इन्फीरियर के, वो यूटिलाइज कैसे होते हैं एग्जाम के लिए, जबकि आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, थैंक यू वेरी मच।